प्यारे व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप ठीक ठाक होंगे। ये एक यूरोप का एक इलाका है और इसमें ये एक बिल्डोज़र है जो एक मिट्टी को सीधा कर रहा है या एक पहाड़ी बना रहा है ताकि उसकी ज़रा शक्ल ठीक हो जाए। तो मैंने सोचा कि ज़रा आपसे ये शेयर करूं कि ये किस तरह काम करता है। ये वैसे ही मिट्टी इकट्ठी कर दी थी इन्होंने, रोड बनाया है तो अब उसको वो एक पहाड़ी की शक्ल बना रहा है ताकि वो हमवार हो जाए, उसके ऊपर दरख्त और घास फिर लगाया जा सके। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट में बताएं कि आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं अगली वीडियो पे, तब तक अल्लाह हाफ़िज़।